इस खूबसूरत प्रार्थना से हमें यह सीखने को मिलता है कि अगर सच्चे दिल से दुआ करे, कोई नेक तमन्ना रखे, तो उसकी ख्वाहिश जरूर ईश्वर अल्लाह पूरी करेंगे। सबका मंगल हो। धन्यवाद। लबे आती है दुआ बनके तमन्ना मेरी, जिंदगी शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी, जिंदगी शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी। अंधेरा हो जाए हर तरफ मेरे चमकने से उजाला हो जाए, हर तरफ मेरे चमकने से उजाला हो जाए। लबे आती है दुआ बनके तमन्ना मेरी, हिमायत करना दर्दमंदों से ज़हीफों से मोहब्बत करना, दर्दमंदों से ज़हीफों से मोहब्बत करना, जिंदगी
की शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी।
शैतान घर में घुसेगा भी और मारेगा भी। सही कहा तूने दोस्त, एकदम सही कहा। ऋणी है हम उन जवानों के जो सरहदों पर अपना जीवन बिताते हैं। फर्ज के नाम पर देखो कैसे यह वीर मुस्कुराकर मौत को गले लगाते हैं। हम मनाते दिवाली पटाखों के संग और होली पर रंग उड़ाते हैं। कलेजा है हमारे यह वीरों का जो हर त्योहार गोले बारूद के बीच मनाते हैं। मंदिर मस्जिद के नाम पर गए हम धर्मों में बांटे हैं। न दोहराना ये गलती हमारे सैनिकों के संग, क्योंकि यह सिर्फ तिरंगे के आगे शीश झुकाते हैं। 4th December celebrated as Indian Navy Day. Let's pay a special tribute to our armed forces. Armed forces protect the security of our country. That means they keep us safe. The government of India is responsible for ensuring the defense of India and every part thereof. Indian Armed Forces comprise of 3 divisions: Indian Army, Indian Navy, Indian Air Force. Now I would like to call upon Vihan Mehta, Vyesha and Akshat Gaur to brief us up with Indian Armed Forces. Namaste, mera naam Vyesha hai. Katra katra bhiya वतन के वास्ते, कतरा कतरा भी लिया वतन के वास्ते, एक बूंद तक ना बचाई इस तन के वास्ते। यूं तो मरते हैं लाखों लोग रोज, यूं तो मरते हैं लाखों लोग रोज, पर मरना वो है जो जान जाए वतन के वास्ते। आज मैं आपको भारतीय थल सेना के बारे में बताऊंगा। भारतीय भारत ना राष्ट्रपति भारतीय वायुसेना ना
कमांडर इन चीफ ना रूप में कार्य करे छे। भारत में सेना ना भारतीय सेना ने तोन मुख्य पांखो जेवी के भूमि सेना हवाई सेना अने जल सेना ની સલામ કરવાની રીત અલગ અલગ છે। 2006 થી ભારતીય હવાઈ દળના અધિકારીઓ અને સૈનિકો ખુલ્લી હથેળી 45 અંશ જેટલી જમીન તરફ રાખી સલામ કરે છે। મિત્રો, આવી છે આપણા દેશની વાયુ સેના, જે વાયુ દ્વારા થતા કોઈ પણ હુમલાથી આપણું નિરંતર રક્ષણ કરે છે। ઉડાનો માસ દર એટલો છે કે મૃત્યુ પણ સામે આવે તો કહીએ છીએ ચાલ ગંભીર જા, હજી થોડા દુશ્મનો મારવા છે મારે, જય હિંદ। તુમ દૂધ માંગોગે તો ખીર દેંગે, તુમ કશ્મીર માંગોગે તો ચીર દેંગે। This is the slogan that beats in the heart of every armed person. I am Bihan Mehta, on behalf of SMT3, got the privilege to introduce about Indian Navy to you all. Indian Navy is a prodigious name in itself and budding force to reckon with. Indian Navy is the naval branch of the armed forces of India and works along with the Indian Air Force and the Indian Army. It is the fifth largest navy and is considered as one of the strongest navies around the world. The headquarters of Navy is located in New Delhi. Indian Navy is also known by the name of Bharatiya Nau Sena. The naval persons are no less than the superheroes. Their constant will to serve the nation and sheer dedication are commendable. INS, that is Indian Naval Ship Virat, was the Navy's first aircraft carrier and the oldest aircraft carrier in the world. Each year, India celebrates Navy Day on 4th December. The day observes the contribution of the Indian Navy as a token of gratitude. On Navy Day, the nation also pays homage to the soldiers who laid their lives for the nation's safety. And last but not least, on behalf of all the Indians, I would like to say, some goals are so worthy, it's glorious even to fail. Jai Hind! That was really heart-touching. We salute our brave soldiers for their bravery and sacrifice. They are the one who does the work selflessly and never ask anything in return. How's the Josh? Hi, sir. How can we forget this most energetic dialogue from the movie Uri by Vicky Kaushal? There are a lot of Bollywood movies which have played a vital role in paying tribute to all our soldiers. I would now like to call upon students and parents of SMT3 for presenting a few famous dialogues from well-known Bollywood movies. Keep the patriotism high. हमारे इतिहास में ऐसे कई लोग हैं जिन्हें कोई इनाम कोई मेडल नहीं मिलता। हम उनका नाम तक नहीं जानते, ना ही उन्हें पहचानते हैं। सिर्फ वतन के झंडे पर अपनी याद छोड़ जाते हैं। आप लोगों को बस पीठ पर वार करना आता है, पर हम हिंदुस्तानियों ने कभी पीठ दिखाना सीखा ही नहीं है। हिंदुस्तान का सिपाही जंग का मैदान दो ही सूरतों में छोड़ता है, या तो जीत हासिल करके या देश के लिए कुर्बान होके। आप वो झुककर सलाम करें उन्हें जिनके हिस्से ये मुकाम आता है। किस कदर खुश नसीब है वो लोग, खून जिनका वतन के काम आता है। रिलीजन वाला जो कॉलम होता है उसमें बोल्ड और कैपिटल में इंडियन लिखते हैं। मैं नहीं मानती हमारा देश दुनिया का सबसे महान देश है, लेकिन मैं ये जरूर मानती हूँ कि हम में काबिलियत है, ताकत है अपने देश को महान बनाने की। मौत
जा जाकर अपने बेटों की बोलियां दी है। जब भी देश ने एक सर मांगा, हमने भर भर कर झोलियां दी है। हीरो वर्दी से नहीं, इरादों से बनते हैं। तुम लोग परिवार के साथ यहाँ चैन से जियो, इसलिए हम रोज बॉर्डर पर मरते हैं। अ सोल्जर इज नेवर ऑफ ड्यूटी। मुझे स्टेट्स के नाम ना सुनाई देते हैं ना दिखाई देते हैं, सिर्फ एक मुल्क का नाम सुनाई देता है, इंडिया। मेरी यूनिफॉर्म मेरी आदत है, जैसे कि सांस लेना, अपने देश की रक्षा करना। हम सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं, लेकिन एक फौजी पूरे देश के बारे में सोचता है। जय हिंद। चाहे हमें दो वक्त की रोटी ना मिले, बदन पे कपड़े ना हो, सर पे छत ना हो, लेकिन जब देश की बात आती है तब हम जान की बाजी लगा देते हैं। मुंडे और चाइल्ड जस्टिस फादर, फादर व्हाई डू स्टैंड अप फॉर द नेशनल एंथम? हिज फादर रिप्लाइड, वी स्टैंड बिकॉज़ मेनी नेवर स्टूड अप अगेन फॉर अस टू स्टैंड। नाउ आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू टू राइज अप फॉर द नेशनल एंथम। अपना हर दिन ऐसे जियो जैसा कि आखिरी हो। दिस इज द टैगलाइन ऑफ टुडेज यूथ। वी ऑल वांट कंफर्टेबल लाइफ, मोस्ट लग्जूरियस वन, द वन विथ एयर कंडीशनर्स, सेल फोन, वाईफाई, फैंसी क्लोथ्स, ट्रिप्स। वी फील दैट दिस ऑल थिंग्स मेक्स अवर लाइफ कंफर्टेबल। हैव वी एवर थॉट अबाउट हु मेक्स अवर लाइफ कंफर्टेबल? द लग्जूरियस लाइफस्टाइल वी अर्ज फॉर, or sacrifices of our soldiers who makes our life comfortable? Let's hear from Shifuji Shaurya Bhardwaj, Chief Commandos, Mentor of the Allied Special Forces, for today's point to socho. If you have complaints with your life, reason ye hai, comfortable jo log hai, please na dekhen. Chote aur kamzor dil walon ke liye main baat hi nahi karta hun. See, generally now youngsters, youth or anybody in this country, especially भारत में बड़ी शिकायतें आई हैं कि यार हमें ये नहीं मिल रहा, वो नहीं मिल रहा, हमारे पास comfortable life नहीं है। What do you know about the problems? The guys, those who face the highest trouble and the biggest problems of this country, the least paid by the government, but has the biggest pride to be called the soldiers of this country and soldiers of Indian Armed Forces. मैं उन सिपाहियों की बात कर रहा हूं। एग्जाम्पल, जब ये वीडियो देख रहे हो ना, तब हजारों लोग वहां सियाचिन ग्लेशियर में, शायद आधों को तो नक्शा भी नहीं पता होगा, सैन फ्रांसिस्को, ऐसा बता देते हैं मैप पे आजकल बच्चे। यू कैन नॉट लिव विदाउट
the chatting or WhatsApp or Facebook messaging or texting for half an hour or one hour. मैं उन सिपाहियों की बात कर रहा हूं जो ग्लेशियर में रहते हैं. 8G, 10G, 4G, 8G सब इधर चलता है दोस्त. वास कोई जी नहीं होता. नंबर वन थिंग, दे आर नॉट देयर. दे आर नॉट फाइटिंग फॉर दिस कंट्री ओनली बिकॉज दे हेट द एनिमी. वो इस देश में रहने वाले लोगों से बहुत मोहब्बत करते हैं इसलिए वो वहां पर है. दे आर नॉट देयर फॉर द पेमेंट विच इज गिवन टू देम. दे आर नॉट देयर फॉर द प्रिविलेजेस विच आर नॉट गिवन टू देम. प्रिविलेजेस आर गिवन टू यू, द फैसिलिटीज आर गिवन टू यू. फिर भी इतनी कंप्लेन्स. अरे पानी गिर गया, हम कॉलेज नहीं जा पाएंगे, ये हो गया. बहुत कंप्लेन्स है माँ बाप से इन बच्चों को. रिमेंबर दैट दोस्त, कंप्लेन करने के लिए बहुत लोग हैं लेकिन वो कंप्लेन नहीं करते हैं. क्यों नहीं करते हैं? बिकॉज दे आर फाइटिंग फॉर दिस लैंड, दे आर फाइटिंग फॉर दिस कंट्री, दे आर फाइटिंग फॉर दैट इमोशन ऑफ फ्रीडम, दे आर फाइटिंग फॉर दैट इमोशन विच बिलोंग्स टू यू. Our flag does not fly because the wind moves it. It flies with the last breath of each soldier who died protecting it. I would now like to call upon parents and students of SMT3 for our special exit song for the day. Sit back and enjoy it. ऐ मेरी जमीन अफसोस नहीं जो तेरे लिए सौ दर्द सहे. महफूज रहे तेरी आन सदा चाहे जान मेरी ये रहे ना रहे. हाँ मेरी जमीन महबूब मेरी, मेरी नस नस में तेरा इश्क बहे. फीका ना पड़े कभी रंग तेरा जिस्मों से निकल के खून कहे. गुल बन के मैं खिल जावा, इतनी सी है दिल की आरजू. तेरी नदियों में बह जावा, तेरे खेतों में लहरावा, इतनी सी है दिल की आरजू. चांद हूं मैं और चांद हमेशा रहता है. तेरी मिट्टी में मिल जावा, गुल बन के मैं खिल जावा, इतनी सी है दिल की आरजू. तेरी नदियों में बह जावा, तेरी फसलों में लहरावा, इतनी सी है दिल की आरजू. वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, ऐ वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, ऐ वतन वतन मेरे आबाद रहे तू. मैं जहाँ रहूँ जहाँ मैं याद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ मैं याद रहे तू. ऐ वतन मेरे वतन, ऐ वतन मेरे वतन. अश्क न हो माना कल से होंगे हम दूर नैना,
अश्क न हो नैना अश्क न हो। सबसे बढ़ के दिल में मेरे है ये मेरा वतन, आसमां भी हार जाए कर ले कोई जतन। सबसे बढ़ के दिल में मेरे है ये मेरा वतन, आसमां भी हार जाए कर ले कोई जतन। मैनू लगया ओ मैनू लगया ओ मैनू लगया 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 कसम दी रंग ऐसा मैनू लगया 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 कसम दी रंग ऐसा मैनू लगया लगया मैनू लगया लगया मैनू लगया कसम दी रंग ऐसा मैनू लगया लगया लगी लगया लगया लगी लगया कसम दी रंग। सिद्ध पे जोड़ जाएंगे जग से भी लड़ जाएंगे, आबरू इसकी रखने को अब तो मैं बारी दावा ये जीवन। कैसा मैनू लगया लगया लगी लगया लगया अश्क न हो नैना अश्क न हो। मैं ना लौटा आने वाले साल जो मेरी वर्दी बोले मेरा हाल तो नैना अश्क ना हो ये समझना मैं हूँ मजबूर नैना अश्क ना हो नैना अश्क ना हो। कभी रंग तेरा जिस्मों से निकल के खून कहे